हेलो। मैं यहाँ पे एक मोबाइल मंगवाया हूँ, उसका मैं अनबॉक्सिंग करूँगा। ये मैं फ़्लिपकार्ट से मंगवाया हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे फ़्लिपकार्ट का ये इसका ऑप्शन सब है। ये Asus zenfone मैक्स प्रो M1 का वीडियो मैं बना रहा हूँ, इसका अनबॉक्सिंग करूँगा। इसको कैसे खोलना है ये देख रहा हूँ। पैकिंग तो बहुत अच्छा किया हुआ है अमेज़ोन फ़्लिपकार्ट वालों ने। ये रहा मेरा बिल है, ये देख सकते हैं आप, मेरा बिल है Asus zenfone मैक्स प्रो M1 का। 3 GB रैम 32 GB इंटरनल स्टोरेज का है। यहाँ पे मुझे ये फ़ोन मिला है। ये रहा मेरा फ़ोन, और बॉक्स में कुछ नहीं है। देख सकते हैं आप लोग, बॉक्स खाली है। ये रैपर में आया है, ये उनको फाड़ना पड़ेगा। देखिए आप जैसे देख सकते हैं zenfone मैक्स प्रो M1 का है, वोल्टी लिखा हुआ है। इसके पीछे डिस्क्रिप्शन है, ब्लैक कलर में है, 3 GB 32 GB रैम वाला। क्लियरिटी थोड़ा सा कम है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। इसको मैं ये रैपर में आया हुआ रैपर में हटा रहा हूँ। पैकिंग तो अच्छा है। ये ऐसे स्लाइड करिएगा, इधर से पुश कीजिएगा तो ये खुल जाएगा। खुल गया। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ऊपर में शायद से कुछ है, बॉक्स है। बॉक्स में देख लेता हूँ क्या क्या है। सबसे पहले तो Asus का ब्रांडिंग वाला सिम इजेक्टर पिन है। उसके बाद अंदर में है ये मेरा कोड सब है। ये
ये है इसका बैक कवर भी आपको दिया हुआ है इसमें। ये आपको खोल के मैं दिखा देता हूँ। देखिए इसका बैक कवर, इसका फिंगरप्रिंट ये है। कैमरा के लिए यहाँ पे 2 को दिया हुआ है। यहाँ पे अच्छा है, रबर का है, पूरा इलास्टिक है। इसको भी रखता हूँ साइड, ये इसी में रखता है। ये रहा हम लोग का फ़ोन आसूस का। इसको भी रखता हूँ साइड, देखता हूँ पहले बॉक्स में क्या क्या है। यहाँ पे मुझे मिला है एक आसूस वाला चार्जर, ट्रैवलिंग चार्जर, जिसका आप ऐसा रहेगा। कितना एम्पियर का है? 2 एम्पियर का चार्जर है, 240 वोल्ट वाला है, सही है। ये डाटा केबल। और ये रहा साउंड बॉक्स, मैक्स बॉक्स के नाम से आता है ये। इसको ऐसे खोल दीजिए, यहाँ पे अपना मोबाइल सेट कीजिए। ऐसे मोबाइल का ऐसे सेट कर सकते हैं। उसके बाद अपना चलाइए, ऐसा दिखेगा आपका, ऐसा दिखेगा। उसके बाद बहुत साउंड इसका तेज़ हो जाता है। चलिए इसको भी रखते हैं साइड में। इसको रख देते हैं साइड में। और तो बॉक्स में कुछ नहीं है, जैसा कि आप देख सकते हैं, बॉक्स पूरा खाली। चार हम लोग को इसमें ईयरफोन नहीं देता है। अब ईयरफोन जल्दी कोई मोबाइल में देगा नहीं। ये रहा सील पैक रहता है, ये खुल गया, खुल गया। ये रहा हमारा आसूस zenfone मैक्स प्रो M1। प्रीमियम लुक है इसका। ये रहा हमारा आसूस डुअल रेयर कैमरा, 5 मेगापिक्सल और 13 मेगापिक्सल का, फ्लैश भी इसके साथ। आज के बस इतना ही। इसका मैं सेटअप का वीडियो भी आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप थी स्पीकर है, यहाँ आपका चार्जर, यहाँ माइक, यहाँ ईयरफोन जैक 3.5 mm का। और तो कुछ नहीं है इसमें, सही है, ठीक है। इसका आप गुड बाय। यहाँ आपका देता है कैमरा। बस इतना ही आज के लिए। बाय दोस्तों, प्लीज़ लाइक शेयर एंड कमेंट एंड सब्सक्राइब।